this was really very tough to play, to portray that character. क्योंकि हम जो 2017 में हम जिस तरह जी रहे हैं और जो character मैंने play किया वो लोग 2017 में जिस तरह से जीते हैं, it's a very big difference in that. मैं अभी भी मुझे लगता है कि वो scene शायद और बेहतर हो सकता था, क्योंकि मैंने सर को कहा था सर मुझसे नहीं हो रहा है, मैं वो पहुंच ही नहीं पा रही हूँ जहाँ तक वो औरतें हैं उस समय. Hi, this is Tanima Bhattacharya. Hi, this is Chetan Sharma. And you are watching Bollywood Hungama. In fact, both of them, they are playing husband and wife in the movie, and real life mein bhi bahut achhe dost hain. So, how much has it translated in real life, if we can ask, because aap kaafi supportive hain. We are besties. Okay. Yeah. मैं तो ऐसे कहती हूँ that see I'm a very big fan of him. He's like super duper actor in front of my eyes. अच्छा. And I always say he's the bestest friend in my life in the world. Right. So बाकी ये बताएंगे. हाँ जी. We are very good friends and we are very comfortable in each other's company. ये we are very good friends. ये magazines में कहाँ पढ़ा है मैंने? Everybody. We are very just good friends. Okay. Industry. Industry. Yes. Okay. So it has been like that. And itna hi nahi, matlab Tanima ka kaam maine bhi bahut pehle se dekha hai. So tab main Delhi mein tha. Matlab it must be some 5-6 years back when she was doing a show for television, and she was very good in that. So when I came to Mumbai and I got to meet her and Dadipya sir, so fir I was very glad that I met a good actor. Her sensibilities about acting are very good, so I like that fact. And so नहीं, हम आपको judge नहीं कर रहे हैं, आप बिल्कुल जो भी है उसमें उसमें ऐसे कुछ नहीं है. That is It's fine actually. That is भाई भावनाएं हैं, emotions हैं, वो आदमी बह जाता है उसको, ऐसी के बात नहीं है. Alright, now coming back to the aspect of it, you know, when I was watching the film, I literally was having like a एक होता है ना, that एक heavy heart होता है कि that even जैसे जिस तरीके के certain sexual exploitation है, वो अपने आप में जिसको कहते हैं कि उसमें आप you can't find like any sort of pleasure in it, it is something which is painful. Yeah. Because you're seeing that it's not merely exploitation, it's the exploitation of the situation which is being done, which in itself is extremely painful as well, the way it is showcased. And it's heartbreaking, the way it just keeps on moving, it can be quite heartbreaking as well. Was it tough for you to just, because this is your first Hindi film, because you know it's not easy. I think many actresses they'll think twice or thrice or many times to just maybe you know just let yourself be in front of the camera and without any inhibitions. It requires quite a lot of courage and guts as well. Yeah, true, very true. Honestly, I must say one thing, that is this was really very tough to play. टू पोर्ट्रे दैट कैरेक्टर, क्योंकि हम जो 2017 में हम जिस तरह जी रहे हैं और जो कैरेक्टर मैंने प्ले किया वो लोग 2017 में जिस तरह से जीते हैं, इज अ वेरी बिग डिफरेंस इन दैट विच वी कांट थिंक अबाउट एक्चुअली. लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि आई एम वेरी चूजी अबाउट माई कैरेक्टर, मैं कुछ भी करूँ. तो सर ने जिस दिन ये लिखना शुरू किया था या उन्होंने सोचना शुरू किया था, एंड देन दादीप सर टोल्ड मी दैट तनिमा देयर इज अ कैरेक्टर आई एम पोर्ट्रेइंग माय स्क्रिप्ट हु इज लाइक दिस काइंड ऑफ अ लेडी, तो फ्रॉम दैट फर्स्ट डे आई वांटेड टू डू दिस प्रोजेक्ट. बिकॉज जो आपको फील हुआ अबाउट दैट वोमन, यू नो, दैट मीन्स एटलीस्ट मैं कुछ जस्टिस कर पाई उन सारे जितने भी वहाँ पे अबीरा जैसी औरतें हैं. दैट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी. सो मैं अभी भी कह रही हूँ तो इट इज़ लाइक गूज़बम्पिंग. तो वो इट वॉज रियली नॉट सो इजी. एंड ऑनेस्टली अनदर थिंग, जैसे आपने
हालांकि आपने थोड़े मस्ती में ही सही पूछा, लेकिन इट वॉज नॉट पॉसिबल विदाउट द को एक्टर विथ होम यू आर एक्टिंग, यू नो, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी होता है कि आपके साथ जो एक्ट कर रहे हैं तो आपके उनके वेवलेंथ कैसे मैच होता है, केमिस्ट्री क्या है ऑन स्क्रीन, आपका एक्सप्रेशन क्या सामने से आ रहे हैं, दैट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट एंड ही वॉज ऑलवेज देयर फॉर दैट आई मस्ट से. इवन इफ आई एम इवन ही इज नॉट देयर ऑन स्क्रीन ही वॉज देयर, सो दैट वॉज अ वेरी बिग थिंग. एंड फिर हमारे डायरेक्टर सर जो हैं दादीप जी, उनका सपोर्ट, ही इज़ लाइक पेरेंट टू बोथ ऑफ अस, इट्स लाइक अ सेकेंड होम इन बॉम्बे फॉर अस. तो इट वॉज बिट इट मेक मेड मी ईजी टू गो अहेड एंड टू डू दिस कैरेक्टर. बट हाँ, एक दिन ऐसा आया था, अगर आपने क्लाइमेक्स देखा होगा जहाँ पे करीब करीब मेरे शायद 3 पेज के डायलॉग है और वो इट वॉज लाइक वेरी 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 गुड डायलॉग, वेरी हाँ very good scene, हाँ. तो वो कहीं बोलती नहीं है, वो लड़की जब बोल पड़ती है तो वो करीब 3 पेज के डायलॉग है. और हमने उसको 2 बार टेक किया था. फर्स्ट डे इट वॉज अ नाइट एंड देन इट वॉज अ डे मॉर्निंग, कुछ सर को चाहिए होगा, इट वॉज लाइक 1 टेक काइंड ऑफ. दैट डे वॉज वेरी डिफिकल्ट फॉर मी. आई टूक अ हाफ एन आवर ब्रेक एंड आई क्राइड लाइक मैड. आई सेड I was not able to do it, I think so, till date. मैं अभी भी मुझे लगता है कि वो सीन शायद और बेहतर हो सकता था, क्योंकि मैंने सर को कहा था सर मुझसे नहीं हो रहा है, मैं वो पहुंच ही नहीं पा रही हूँ जहाँ तक वो औरतें हैं उस समय. तो हालांकि सब ने कहा नो नो यू आर डूइंग योर बेस्ट, यू आर डूइंग गुड, सब जैसे आपको अब सब अच्छा, सबको अच्छा लगता है. मैं अभी भी बोल रही हूँ, मेरा गला कांप रहा है. दैट वॉज वेरी डिफिकल्ट फॉर मी, सीरियसली. नो नो ऑब्वियसली आई थिंक दैट इज that is one scene that gives you enormous scope to showcase your talent. And obviously, if people just look at that, and casting directors and other I think people within the film industry, once they watch that scene itself, that in itself can tell them that as to what sort of actress you are, and what potential which is there. Hi, this is Tanima Bhattacharya. Hi, this is Chetan Sharma. And you are watching Bollywood Hungama.